नाउ ईरान आज के समय थमने का नाम नहीं ले रहा। इजराइल पर 200 ड्रोन्स मिसाइल से अटैक करने के बाद अब ईरान की सरकार ने एक वीडियो पोस्ट कर दी है पूरी दुनिया के लिए। वीडियो का टाइटल है 400 सेकंड्स टू इजराइल, मतलब कि 400 सेकंड्स में जो ईरान का मिसाइल है फतेह, ये ऐसी डिस्ट्रक्शन कर सकता है ऑल ओवर इजराइल। ये जो वीडियो है ये आप देखिए।